ड्राइव में क्लिकिंग साउंड आने पर, ड्राइव में स्क्रैचेस रहने पर रिकवरी पॉसिबल है या नहीं है, हम लोग इस वीडियो में देखेंगे। देखिए, कस्टमर का एक 2TB का ड्राइव आया था। कस्टमर का प्रॉब्लम था, ड्राइव में क्लिकिंग साउंड आ रहा है। कस्टमर का इंपॉर्टेंट रहता, कस्टमर वीडियोग्राफर थे। तो हम लोग इसको क्लीन रूम लैब में ओपन करें, आप देख सकते हैं टॉप लेटर पे स्क्रैचेस थे एंड फुल डस्ट था। स्क्रैचेस कैसे आते हैं मीन्स, अगर आप कंटिन्यूसली पावर दिए, ड्राइव में क्लिकिंग साउंड आया तो स्क्रैचेस आते हैं। तो कस्टमर गेस डाटा रिकवरी विजिट करे, तो हम लोग इसको क्लीन रूम लैब में ओपन करने में स्पेशल टूल से हम लोग इसको हेड रिमूव करें। अगर स्पेशल टूल अगर यूज़ नहीं करेंगे, अगर पेपर यूज़ करेंगे तो आपका ड्राइव डैमेज हो सकता है। तो आप लोग देख के दीजिए क्वालिफाइड इंजीनियर्स लैब है या नहीं है। तो देखिए, हम लोग स्पेशल टूल से हम लोग हेड रिमूव करें, आप देख सकते हैं हेड्स डैमेजेस के, हेड्स ब्रोकन भी आप देख सकते हैं। तो अब देखिए, हम लोग इसको माइक्रोस्कोप में चेक करें पार्शल रिकवरी के लिए। इसमें ऑल प्लेटर पे स्क्रैचेस से रिकवरी पॉसिबल नहीं रहता। अगर एक प्लेटर पे स्क्रैचेस रहे तो दूसरे प्लेटर से डेटा निकाल सकते हैं, पर ऑल प्लेटर्स पे स्क्रैचेस से इसका रिकवरी पॉसिबल नहीं है। हम लोग फ्री डायग्नोस करते हैं। अगर आपको कभी ऐसा प्रॉब्लम आए तो आप लोग ग्रिड्स डेटा रिकवरी को ज़रूर विजिट करिए। थैंक यू सो मच।